एक तो नवरात्र की शुरुआत है और उसका सर का बर्थडे है और ये कि हिंदी पखवाड़ा मनाया जा रहा है। तो सभी को इन चीज़ों की फिर से एक बार शुभकामनाएं और उनका सर को विशेष तौर से जन्मदिन की शुभकामनाएं। इस बार क्या हुआ कि खांसी काफ़ी लंबी चली मेरी। मैंने सोचा कि खांसी ने मेरा अच्छा खासा मजाक उड़ाया, क्यों ना मैं खांसी का ही मजाक उड़ाऊं। तो मेरी ये स्वरचित कविता है, खांसी का आतंक। एक दिन खांसी ने हल्ला मचाया, गले का माइक पूरा बजाया। जहां गया मैं वहां गूंज उठी, खा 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 कि डोली फूट पड़ी। क्लास में बच्चों ने सवाल किया, मैंने खांसी से ही जवाब दिया। सब हंस हंस कर लोटपोट हो गए, लेकिन मैं खांस खांस कर पढ़ाता ही रहा। रात को जब नींद में खोया, तभी खांसी का शो शुरू हुआ। पड़ोसी बोले, ये बैंड ना रुकता है, लगता है गला ही डीजे पर झुकता है। मम्मी बोली काढ़ा पी लो, श्रीमती बोली गर्म पानी ले लो, डॉक्टर बोला हंस के, मुझे खांसी है, भागेगी दस के। चाय भी पी लेकिन ना रुकी, दवाई खाई फिर भी ना थमी। कुर्सी मेज दीवार सब सहमी, खांसी की ताली हर तरफ गूंजी। एक दिन खांसी ने धमाल मचाया, गले का माइक जोर जोर से बजाया। कुर्सी बोली ओ नो, ये क्या हो गया? मेज में छिपकर पूछा, कहाँ भाग जाऊं भाई? दोस्त बोले, अरे शांत हो जाया। दोस्त बोले, अरे शांत हो जाया। खांसी बोली, मैं तो मस्ती में हूं। दीवारें हिल गई, झुमके टपक पड़े, घर का कोना कोना खांसी की धुन पर गिरा हुआ। पड़ोसी भी खिड़की से झांक गए, बोले सर को खांसी है। आजकल एक टीवी वाले सर को खांसी हो गई है। कुत्ता भौंका, बिल्लियां दौड़ती रह गई, स्कूल की किताबें भी डर से काम हुई और पंखा घूमते घूमते खुद को बचाने लगा। मेरे पड़ोस के परिवार में एक कुत्ता रहता है, उसका नाम है टाइसन। बहुत खतरनाक कुत्ता है। वो जब भौंकता है मैं डर जाता हूँ, और अब तो मुझे मजा आने लगा। मैं जब घूमता हूँ, मतलब मैं जब खांसता हूँ वो डर जाता है। तो बाद में फिर ये हुआ कि अगल बगल वाले कहने लगे, अरे भाई शांत हो जाओ, खांसी कब तक चलाओगे? खांसी या खांसी बोली, नाम मैं रुकूंगी, बस तुम एक बार दवाई तो करवाओ। अंत में माँ की मदद बड़ी आई, त्रिकुटा और शहद और आराम की घड़ी। ये जब मुझे मिली तो खांसी अब थोड़ी सी कमी है, पर यादों में सबकी हंसी गूंजी है। और मैं सोचूं ये मजेदार दिन, खांसी की टोली ने हंसाया हमको यकीन। तो धन्यवाद सभी।